जब खर्राटे आते हैं तो बड़ी सुकून की नींद होती है, लेकिन अगर लगातार हमें इस तरीके की खर्राटे आ रहे हैं तो क्या ये एक बीमारी का कारण भी हो सकता है? हाँ, खर्राटे जब आते हैं तो खर्राटे वाले को तो वाकई सुकून की नींद। जी। लेकिन उसकी पत्नी से पूछो कि उसका क्या हाल होता है, वो चाह कर भी नहीं सो सकती। और खर्राटे हाँ कभी कभी आ जाना पेट की खराबी होती है, और हमेशा आना गले की खराबी और मोटापा की वजह, और भी नोज़ल प्रॉब्लम, नज़ले की वजह, बहुत सारी वजूहात होती हैं इन खर्राटों में। और लेकिन इसका इलाज हो सकता है। जिसका वज़न ज़्यादा हो उसको वज़न कम करना होगा। जिसका जो सीधे लोग सोते हैं बिल्कुल चित, उन्हें चाहिए करवट लेकर सोएं। और जिनको नज़ला, खांसी, बलगम, छींकों का रोग है तो वो अपनी इम्यूनिटी बढ़ा लें। इससे खर्राटों में बेहतरी हो सकती है। ताजबीर जी, स्वागत है आपका। सर मैं ਗੋਂਦਲੀਆਂ ਖਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਕਾਲਾ ਤੇ ਸਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁਆਇੰਟ ਪੈਕ ਖਾ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰ 3 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਖਾਂਦੇ ਹੋਏ। ਸਰ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਮਤਲਬ 30% ਫਰਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਰ। ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਸਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਦੁਖਦੀਆਂ ਨੇ ਸਰ। ਇੱਕ ਨਾ ਸਰ ਮੇਰੇ ਬੋਡੀ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਅਕੜਾਵ ਹੈ ਸਰ ਕਾਲੇ ਪੌਂਦ ਨਾਲੋਂ ਮਤਲਬ ਉਹਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਬਾਕੀ ਦਰਦ ਨੂੰ ਸਰ ਫਰਕ ਹੈ। 30% ਫਰਕ ਹੈ ਸਰ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ ਨੂੰ। सर मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਵੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਾਲਾ ਗੋਂਦ ਖਾਵਾਂ ਕਿ ਟੀ4 ਟਾਈਗਰ ਖਾਵਾਂ ਸਰ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸਲਾਹ ਦਿਓ ਸਰ। ਅਕੜਾਵ ਹੈ ਮੇਰੀ ਬੋਡੀ 'ਚ ਜ਼ਿਆਦਾ। ठीक है। दूसरा सवाल। ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਸਰ ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਨੂੰ ਘੱਟ ਸੁਣਦਾ ਜੀ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸਰ ਦੂਜਾ ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਸਰ। ਤੀਜਾ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹ ਹੈਗਾ। मैम रोकना चाहूंगी, क्या तकलीफ है आपकी मम्मी को? सर मैम मेरे मम्मा ਨੂੰ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਘੱਟ ਸੁਣਦਾ जी। कंधों में तकलीफ है? नहीं, कानों से सुनाई नहीं देता उनको। हाँ जी हाँ, कम सुनाई देता है। उनकी एज मैम 55 है। ठीक है। हाँ जी मैम, मेरी एज हैगी है 34। मेरी एज भी लिख लो मैम। ठीक है। तीसरा हाँ सवाल। जी मैम। तीजा सवाल मैम, मेरी सिस्टर ने 40 साल ਦੇ ਨੇ ਉਹ। ठीक है जी मैम, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੋਟਾਪੇ ਵਾਲਾ ਥਾਇਰਾਇਡ ਹੈ, ਉਹ ਕੀ ਖਾਣ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੇਟ 'ਚ ਦਰਦ ਰਹਿੰਦਾ ਜੀ। ठीक है। हाँ जी। चौथा सवाल मैम, एक साडे गवांढी ने मतलब वो 70 साल ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਮੈਮ ਬੀਪੀ ਵੱਧ ਕੇ ਨੀਚੇ ਗਿਰ ਗਏ ਸੀ ਉਹ। बीपी लो। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬੀਪੀ ਵੱਧ ਕੇ ਨੀਚੇ ਗਿਰ ਗਏ ਸੀ ਸਰ। ਸਰ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਮਤਲਬ नीचे गिर गई थी। हाँ जी ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਮ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਤੇ weight ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਖੜੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ ਸਰ ਉਹ। ठीक। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਟਾਇਲਟ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਸਰ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਥਰੂਮ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਤੁਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਸਰ। ਲੱਤਾਂ ਤੇ ਬੋਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। ਤੇ ਸਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਨੁਸਖਾ ਦੱਸੋ ਸਰ, ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਦੱਸੋ ਸਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕੀਏ ਸਰ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਆਪ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਕੇ ਦਊਂਗੀ। ਮੈਨੂੰ ਆਇਆ ਸਰ ਉਹ ਤੁਰਨ ਲੱਗ ਜਾਣ, बस दुआवां मिल जान ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ। ठीक है। हाँ जी। ये गौलसिया जितना है तो ये आप ये भी ले सकते हैं और टी केयर भी ले सकते हैं, लेकिन एक ही ले सकते हैं, या तो ये खाएं या वो खाएं। टी केयर हमारी कंपनी की दवा है, लेकिन मैं क्योंकि घरेलू नुस्खा बताता हूँ इसीलिए लोग मुझसे जुड़ते हैं। तो टी केयर इससे भी बेहतर है, तो आप ले सकते हैं 2 टाइम। और कभी बहुत दर्द हो तो दर्द की दवा ले सकते हैं। मैं भी ले लेता हूँ, कभी ज़्यादा दर्द हो, मुझे आना हो जल्दी से, मेरी दवा तो देर में फ़ायदा करती है। तो आप बस वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें, भगवान से मदद मांगें, अपने लिए भी और मेरे लिए भी। और बस आप तो बहुत जल्दी ठीक होने वाले हैं। हो सकता है और 2 महीने 3 महीने आपको इलाज करना पड़े। ये आपका सवाल। दूसरा सवाल, मम्मी के लिए 55 साल की हैं, कानों से कम सुनाई देता है। अगर उनको नज़ला, खांसी, बलगम रहता है तो उसका इलाज कर लें, कान अच्छे हो जाते हैं। अगर नहीं रहता नज़ला, खांसी, बलगम, तो ये जो लहसुन है ना, लहसुन आप खाते होंगे, लहसुन 5-10 लहसुन, घी या तेल होता है, तेल उसमें ऐसे डालें छिलके समेत, और वो एकदम क्या फ्राई हो जाएंगे। तो थोड़ा सा ही फ्राई करके निकाल लें, फिर इनके छिलके छील के ये 10 लहसुन सुबह से शाम तक उन्हें खिला दिया करें।
और निवाले के साथ, सालन के साथ, रोटी के साथ 10 लहसुन इनके पेट में जाने चाहिए, जो हल्का सा फ्राई हुए हुए हों। हल्का सा फ्राई करने के बाद ये बुरा नहीं लगता, बल्कि अच्छा लगता है। चाहे तो ये किसी भी तरह इनके पेट में जाने चाहिए, उनके कानों के लिए। अभी मैं नुस्खा बता रहा हूँ, घरेलू दवा नहीं बता रहा कोई भी, ज़रूरत पड़ेगी तो दवा भी बता दूंगा। और तीसरा सवाल है, 40 साल के पेशेंट हैं, थायराइड है मोटा वाला, जिससे मोटापा बढ़ता है और पेट में दर्द रहता है। अच्छा, इनको लिख लीजिए नुस्खा, मैं ठहर ठहर के बोलता हूँ। ये धनिया 300 ग्राम, धनिया 300 ग्राम, धनिया का दाना, मेथी 100 ग्राम और आंवला 100 ग्राम, एक खूब बारीक पाउडर बना के रख लें। और इसको खाना कैसे? सुबह 1 चम्मच खाना है, और नमक जैतून 1 चुटकी असली वाला लें, और 1 चुटकी खाने का सोडा, जो मीठा सोडा किचन में यूज़ होता है, ये पानी में मिला दें और इस पानी से ये नुस्खा खाएं। दिन में 1 बार सुबह को और रात को सोते वक्त 2 बार भी ले सकते हैं। इससे पेट की तकलीफ़ और चर्बी, मोटापा, थायराइड, एसिडिटी, कब्ज़, लीवर सारे अच्छे से काम करना शुरू कर देंगे, और 6-7 महीने लग सकते हैं इनको फ़ायदा होने में। आखिरी सवाल है, अपनी नेबर आंटी को लेके बीपी और खड़ी नहीं हो पाती हैं और यूरिन प्रॉब्लम। ये आखिरी सवाल है जी, ये लास्ट सवाल है इनका, बीपी का। बीपी की वजह से वो गिर भी गई थी। हाँ, अदरक, लहसुन, नींबू, लेमन यानी का 1 लीटर जूस निकालें, और उससे पहले जैतून का सिरका असली मंगा लें और इनको मिक्स कर दें, और ये 5 महीने ये चलती है दवा। 3-3 चम्मच दिन में 2 या 3 बार खाने के बाद इसे पिला दिया करें। ये आपकी आंटी के लिए।